बिकॉज नेचर ऑल्सो वॉन्ट्स यू टू को एग्जिस्ट टूगेदर एंड हाउ टू को एग्जिस्ट ओनली इफ यू शेयर. अगर आपने सब चीजें सब इकट्ठी कर ली और अपने पास समेट ली और सब अपने पास ही रख ली और किसी को दी नहीं, किसी के साथ शेयर नहीं की, तो नेचर भी कहेगी कि प्लीज यू आर गोइंग अगेंस्ट माई रूल. मेंटल हेल्थ इज अ ह्यूज इशू एट द मोमेंट एंड आई थिंक इट नीड्स टू बी सॉर्टेड, इट नीड्स टू बी क्लेंस्ड. आई हेट दीज वर्ड्स द न्यू नॉर्मल बिकॉज आई थिंक ऑल दीज थिंग्स आर हैपनिंग बिकॉज देयर आर सो मेनी इमोशनल बैकेजेस एंड मेंटल बैकेजेस दैट वी आर कैरिंग फ्रॉम द पास्ट. जरा सा चीजें ऊपर नीचे हो जाती है और हम कहीं ना कहीं अपने ही कोकून में चले जाते हैं, हम दब जाते हैं. आई वॉज अ स्पोर्ट्समैन, सो क्रिकेटर को ना बचपन से सिखाया जाता है इट्स नॉट ओवर टिल इट्स एक्चुअली ओवर. मतलब आखिरी बॉल में भी छक्का लग सकता है और आखिरी बॉल में विकेट भी गिर सकती है और कुछ भी हो सकता है. माय कोच यूज्ड टू टेल मी सो इट्स नॉट ओवर टिल इट्स एक्चुअली ओवर, सो कीप जस्ट बी देयर टिल द लास्ट मोमेंट ऑफ लाइफ. It's a real privilege to have you on our show today. We have been knowing you for different roles in life. We have seen you as an actor. We have seen you as someone who has given us different role on reel and in real. You have not just let us understand characters in the different personalities you've carried out on screen, but you've also recently kind of helped people uplift their morale and energy and believe in living a real life. So I want to begin asking you, what does share and grow mean for Himanshu? How do you define it? Share and grow, I think it's a very, very deepest core of my heart and my soul. I mean, if I talk one line, I think it's exactly what I feel from the depth of my heart. And one moment at one night, something happened. And jab kuch aisa achanak se ho jata aur wo aapke andar bas jati hai baat, then it starts to flow out of you. And I think it's been flowing since 3.5 years from that one night when something like this happened. And so I think according to me, sharing is the premise of every human relationship, every human being. Because jo bhi aapne seekha hai, jo bhi aapne samjha hai, itna kuch grahan kiya itne saalon mein, har koi karta hi hai. Because nature also wants you to coexist together. And how to coexist? Only if you share. Agar aapne sab cheezein sirf ikatthi kar li aur apne paas samet li aur sab apne paas hi rakh li aur kisi ko di nahi, kisi ke sath share nahi ki, to nature bhi kahegi ki please you're going against my rule. So I have a feeling that whatever anyone has accepted in life and jo bhi aapne grahan kiya hai itni zindagi mein, it's very important to share, to give it back, so that in that way, one, you empty your cup. बिकॉज आपने इतना कुछ ग्रहण किया दुनिया से, तो आप उस कप को भी थोड़ा सा एम्प्टी करते हो. साथ में इट्स अ ब्यूटिफुल वे टू गिव इट बैक, वेदर इन द फॉर्म ऑफ टाइम, वेदर इन द फॉर्म ऑफ नॉलेज, इन द फॉर्म ऑफ लव, इन द फॉर्म ऑफ स्माइल्स, इन द फॉर्म ऑफ एक्सप्रेशन, इन द फॉर्म ऑफ अफेक्शन, इन द फॉर्म ऑफ एवरीथिंग. आई थिंक इट्स अ बेसिस ऑफ एवरी ह्यूमन बींग. सो आई ऑलवेज फील कीप शेयरिंग, कीप लर्निंग, कीप ग्रोइंग. Because the moment you share, then only you have the power to touch somebody else's heart. If you keep it to yourself, then you're just being very selfish about it. And then you are not going to touch people and you're not going to make any difference in this lifetime. Himanshu, you mentioned about that moment. I mean, was it like a moment that turned around things for you overnight? Ki wo moment tha when you thought ki, I should now share? Because how did it happen to you? You were already connected to a world which connects you to the masses. So why it was that moment and what was that? Wo moment actually ek kamal ka ek magical unpredictable moment tha zindagi ka. Main ek show kar raha tha ZTV ke liye, 2016 ki baat hai, to I think August ke aas pas ki baat hai, isi samay ki baat hai, August end ke aas pas ki baat hai. And main ek show karne ke liye gaya tha, to kahani kuch have you seen that film Sarabjit? कौशिक, जिनके ऊपर एक तो टाइगर भी बनी थी जो सलमान ने रोल किया था. सो इट वॉज अ ब्यूटिफुल रोल, आई लव द रोल. बहुत मेहनत की वहां पे, चंडीगढ़ गए, नाभा जेल गए, अमृतसर गए, जलंधर गए, बहुत 15-20 दिन तक बड़ी मेहनत मशक्कत के साथ शूटिंग वूटिंग की, सब चीजें खत्म हुई. फिर वापस आए तो लगा कि यार अब एक एक्टर के लिए सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है वर्सेटिलिटी, तो ये कमाल की अपॉर्चुनिटी थी. बहुत मजा किया है, बहुत मेहनत भी किया, तो इसका फल अच्छा ही मिलेगा.
लेकिन हुआ क्या, 15 से 20 दिन के बाद आई वॉज हेयर इन माई लिविंग रूम एंड आई गॉट अ कॉल इन द नाइट फ्रॉम द प्रोड्यूसर सेइंग दैट लिसन वी हैव टू अबैंडन दैट शो. आई सेड लेकिन हुआ क्या है, मतलब इतना कमाल का शो, आप ही कह रहे थे इतना अच्छा शूट भी किया, एक्शन सीक्वेंसेस भी हैं, तो वी सेड सब चीज़ें अच्छी हैं लेकिन कुछ कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं, कुछ DOP का काम पसंद नहीं है, कुछ डायरेक्टर का काम पसंद नहीं है, तो हमें शेल्फ करना पड़ेगा उस शो को. So I felt really bad and I still remember Amu, my wife, just entered कुछ समय के बाद and I told her, I said, baby, वो जो शो हम लोगों ने किया था ना, जिसके लिए मैं दिल्ली गया था और जिसके लिए मैं चंडीगढ़ गया था, मैंने पहली बार गणपति भी मिस किया था हमारा, क्योंकि इस टाइम पे गणपति होता है. तो she said, अच्छा ठीक है. तो वो मैंने उसको बताया कि ऐसा ऐसा हुआ है और वो शो बंद कर रहे हैं. तो वो अपना बेडरूम में चली गई. तो 5-10 मिनट के बाद जब कॉल वॉल खत्म हो गया सब चीजें, तो मैं उसके पास गया, तो आई सॉ हर क्राइंग. तो क्या हुआ है, व्हाई यू क्राइंग? तो चीज से मुझे बड़ा बुरा लग रहा था तुम्हारे लिए कि तुमने इतनी मेहनत की और उसके बाद फिर वो शो नहीं हो रहा. तो आई सेड इट्स ओके, इतने सारे शोज किए हैं, थोड़ा सा यू नो कभी कभी हो जाता है. तो चीज से नहीं, तुम समझ नहीं रहे हो कि तुम्हारे अंदर कुछ है जो इन शोज से कहीं ज्यादा बढ़कर है. तुम एक्टिंग करना चाहते हो, करो जो भी करो, बट यू हैव द पावर टू टच पीपल. देयर समथिंग इनसाइड यू, सो यू शुड गो एंड मीट पीपल मोर, यू शुड डू सम सेशंस एंड एवरीथिंग. तो मैंने कहा सेशंस वेशंस मतलब क्या बात कर रहे हो? तो शी सेड नो यू शुड डू समथिंग. एंड आई रिमेम्बर रात को 11:30 बजे मैंने अपने बेस्ट फ्रेंड को फोन किया था दिल्ली में. तो मैंने कहा भाई कुछ सेशंस वेशंस करने हैं. तो ही सेड क्या सेशन वेशन, सोने देना अभी बच्चे सो रहे हैं. तो आई सेड नहीं, सेशंस करने हैं, कैसे करना है ये नहीं पता, क्या करना है ये नहीं पता, यू नो कहाँ करेंगे ये भी नहीं पता, बट करना है. तो ही सेड चल ठीक है, तो सो जा सुबह बात करेंगे. तो आई सेड नहीं करेंगे बस, तो हाँ बोल दे, कह रहे हाँ. तो फिर अगले दिन मैंने फोन किया उसको, तो मैंने कहा करते हैं. तो इसे एक काम कर, तू एक काम, बिकॉज आई एम अ दिल्ली बॉय, तो तू दिल्ली आ जा, यहाँ पे अपना स्कूल है और अपने स्कूल के बच्चे हैं सारे के सारे, उधर को जानते हैं, तूने नच जीता है अभी अभी, तो तू कुछ भी बोल देगा तो तालियां तो बजा ही देंगे, यूर ए सेलिब्रिटी. तो आई सेड ठीक है ओके. सो फिर एक हफ्ते बाद दिल्ली के टिकट बुक करवाई उसने, तब तक कॉलेज अथॉरिटी स्कूल अथॉरिटी से सारी बात की. व्हिच स्कूल वाज दैट? सॉरी, दिस इज कुलाची हंसराज अशोक बिहार. तो फिर मैंने सोचा करेंगे क्या, लेकिन So I think that moment I realized, I said, क्या करेंगे? लेक्चर नहीं देना है, कुछ सिखाना नहीं है, कुछ पढ़ाना नहीं है, जो भी जिंदगी में सीखा है उसे कुछ शेयर करना. Because I feel the moment you share it, आप अपने experiences, अपने तजुर्बे, अपने failures जब लोगों के साथ शेयर करते हो, it's an opportunity for them to learn, it's an opportunity for them to grow. Because I always feel your life is too short to learn only from your mistakes. You can also learn from other people's mistakes and help yourself yes. grow. So I think तभी उसका नाम share and grow रख दिया और उसके बाद then full processes followed and everything and it was a wonderful time and it's been 3.5 years. I'm enjoying myself. Did you know it'll grow so fast? I mean now we look around, it's all over. Share and grow clips are there. People are learning. Like we get up in the morning, the first thing I used to watch a lot was this. So did you know that it'll spiral out so fast? I mean 3 years is nothing for anything to reach out. नहीं, इतना सब कुछ मैं सोचता नहीं हूँ करने से पहले. मुझे लगता है कि अपना काम करना चाहिए. अपना कर्म बड़ा जरूरी है. गीता में ये लिखा गया है कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन. मतलब आप अपना कर्म करो और ऊपर वाला देगा, जितना देगा, जब देगा, जैसे देगा. वैसे भी मैं बहुत ज्यादा डिटैच्ड हूं उन सब चीजों से. Listening to your moment, just to digress out from the sequence that I would really wanted to go to, is you said that moment when your project was not, it just fell off for some reason. उस मोमेंट में जो वल्नरेबिलिटी होती है, आई थिंक वी आर रिसेंट टाइम्स हियरिंग अ लॉट ऑफ थिंग्स. आई वोंट गो टू अ पर्टिकुलर पर्सन, बट वी नो कि कैसे कोई फेलियर लेना हर किसी के लिए इज नॉट इजी. इट्स समथिंग दैट एवरीबॉडी कैन नॉट टेक पॉजिटिवली और टर्न इट अराउंड सो मच, बिकॉज दैट्स व्हाट वी ऑल आर डिस्कसिंग. कि when your dreams shatter or something doesn't work in your favor, especially after being established like you were into that established space, turning it around completely into a positive trend, was it that difficult or just that moment really worked for you, so you're lucky? Sorry, lucky to nahi kahunga, kyunki bahut zyada mehnat, shiddat, tapasya lagti hai har cheez ke piche. Main chahta to shayad ye bhi ho sakta tha, main kehta theek hai na, so jate hain, ek show nahi ho, dusra show kar lenge, kya farak padta hai, you know. Aur you know wo idea wahi ka wahi daba reh jata completely aur wahi ka wahi khatam ho jata. Mujhe lagta hai there's a life inside you which guides you. अक्सर हम उसको सुनते नहीं हैं. हमको, हम क्या करते हैं, हम बाहर की चीज़ों में बहुत ज़्यादा मसरूफ है. बाहर का जो एटमॉस्फेयर है, जो एक्सटर्नल स्टिमुलस है, इतनी ज़्यादा नॉइज के अंदर बिजी है, वी फॉरगेट टू लिसन टू आवर ओन इंस्टिंक्ट एंड आवर ओन हार्ट एंड आवर ओन सोल. आई थिंक एट दैट मोमेंट आई लिसन टू माई हार्ट एंड लिसन टू माई सोल एंड देन फॉलोड द पाथ ऑफ रिलेंटलेस एक्शन लाइक एवरी डे. आई थिंक
इन 3.5 सालों में मुझे लगता नहीं जिंदगी का कोई ऐसा लम्हा होगा जब मैंने शेरोंगो के बारे में नहीं सोचा होगा। तो मतलब ये 24 घंटे चलता रहता है, कुछ ना कुछ नए आइडियाज, नई स्ट्रैटेजीज, नई थिंग, बिकॉज यू नो आई थिंक इट गिव्स मी सो मच ऑफ फुलफिलमेंट, इट गिव्स मी सो मच ऑफ क्रिएटिविटी दैट इट एनर्जाइजेस मी सो मच। एज फार एज अदर पीपल आर कंसर्न, कि जहां हम फेलियर की बात करें, फियर्स की बात करें लोगों की, आई थिंक ये जो फेलियर्स है ना, ये जिंदगी का हिस्सा है। मुझे लगता है लोगों को अब समझ जाना चाहिए, लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि जिंदगी में जब आए हैं संघर्ष तो होगा ही होगा। जब तक जीवन है तब तक संघर्ष रहेगा। होता क्या है, दिस इमैक्युलेट डिफरेंस बिटवीन फेलिंग एंड फेलियर। फेलिंग होता है कि आप जब आप जिंदगी में आगे बढ़ते हैं, एक बच्चा आगे बढ़ता है और फिर नीचे गिर जाता है। नीचे गिरना इज फेलिंग, लेकिन उठना भी तो पड़ेगा ना बच्चे को। बच्चे को इतनी समझ नहीं होती, बच्चा गिरता है फिर उठता है, गिरता है फिर उठता है। तो हमें उस बच्चे की तरह होना चाहिए, यू नो, वी कीप फेलिंग वी कीप बाउंसिंग बैक, वी कीप फेलिंग वी कीप बाउंसिंग बैक। होता क्या, लोगों ने ना रिजल्ट को बहुत ज्यादा आत्मा के अंदर बसा रखा है कि इन सेंस अगर रिजल्ट ये नहीं मिला तो सब खत्म हो जाएगा, वी विल गो इनटू डिप्रेशन, राइट? बार बार कहता हूँ काम से प्यार करो यार। कोई भी कर्म करने से पहले आपको कभी नहीं पता होगा कि रिजल्ट क्या होगा इसका। अगर सबको पता होता कि रिजल्ट क्या है तो कोरोना कभी आता ही ना जिंदगी में। आज लाखों करोड़ साइंटिस्ट यहाँ पे लगे हुए हैं, 6 महीने हो गए लेकिन कोई कुछ कर नहीं पा रहा। इसका मतलब ये है, यू हैव टू अंडरस्टैंड लाइफ इज वेरी अनप्रेडिक्टेबल। जिंदगी हमेशा से अनप्रिडिक्टेबल थी और हमेशा ही अनप्रिडिक्टेबल रहेगी। अच्छा खिलाड़ी वो होता है जो जिंदगी में जो भी ताश के पत्ते आते हैं ना, उनसे अच्छे से खेलना जानना चाहिए बस। सो व्हाटएवर कम्स टू यू, यू शुड नो हाउ टू मेक द बेस्ट आउट ऑफ इट। व्हाट डू यू सी एज अ शिफ्ट फ्रॉम अ एक्टिंग करियर टू इनटू दिस न्यू टेरेन, इफ आई कैन से सो, बिकॉज़ यू हैव जस्ट कम इनटू दिस स्पेस वेयर यू inspire people. So this journey, do you have those moments that you could balance things up and be like, okay, these are some of the moments I'm gonna, I know all your 3 years have been cherishable, but have you been able to capture those memory and moments that really touch you and see, relatable some, I mean somewhere you have been. Moments are concerned, kuch moments aise hue hain jo bahut hi treasurable hain, bahut hi kamal ke hain. Jaise mujhe yaad hai VSP ke school 2016, आई थिंक फोर्थ सेशन या फिफ्थ सेशन हम लोग कर रहे थे बच्चों के साथ, और बहुत हंसी मजाक का मोमेंट चल रहा था, टाइम पास हो रहा था, बच्चों को सिखा रहे थे, समझा रहे थे, बच्चों की अपनी अपनी बातें आती हैं। एंड आई रिमेम्बर एक नाइन्थ क्लास का बच्चा, अ गर्ल, शी केम टू मी, हर नेम इज करीना कपूर, एंड शी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट हर फादर। शी वॉज टॉकिंग अबाउट की हाउ शी लॉस्ट फादर फ्यू मंथ्स बैक, एंड because she lost her father, she was saying that, you know, I was my daddy's princess and now there's no one to pamper me, but now I understand that ki zindagi mein koi hamare sath rahe ya na rahe, lekin hum apni zindagi mein apne sath hamesha rahenge, hum apni saanson ke sath hamesha khade rahenge, so we have to keep motivating ourselves to live our life beautifully. And I was shocked when I listened to that girl who is just in 8th standard or 9th standard, 12th teri bhi 12 13 saal ki upar ki wo ladki hogi. And it just touched my heart so much. I was like, this is such a deep, you know, there's a deep thought behind it. And somebody who is just 12, 13 years talking about that is wonderful. So those moments are very, very treasurable. Aise bahut sare, you know, bahut sare experiences hote rehte hain when you meet people, when you meet kids, when you meet, you know, people in different institutes and everything. But yeah, they have been wonderful, wonderful moments. Might have been drawing, so much. Yeah. And you draw inspiration into your real life and real life. It's connected well. Any particular issue that you have come across in the last 3.5 years, particularly, that these are the real growing issues, even though technology has come in, life is changing, post-COVID, a new world we'll see. So are there important issues that you closely think needs a lot of attention, and why would you think so? Everything related to mental health is a huge issue at the moment, and I think it needs to be sorted, it needs to be cleansed. What I have been observing over the past, in fact, the past 6 months, because, you know, acting was completely shut down because of Corona, and we were concentrating on helping people and, you know, conducting all those webinars and sessions and courses. I think the stress and anxiety, this has really taken over. And this has become the new normal, people are saying. And I hate these words, the new normal, because I think all these things are happening because we have so many emotional baggages and mental baggages. जरा सा चीजें ऊपर नीचे हो जाती है और हम कहीं ना कहीं अपने ही कोकून में चले जाते हैं, हम दब जाते हैं,
हमें समझना पड़ेगा कि चीजें ऊपर नीचे होती रहती हैं, लाइफ ऊपर नीचे होगी, दिस इज हाउ इट इज मेंट टू बी, बट पीपल हैव बीन टेकिंग लॉट ऑफ स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी. सो या दिस इज अ इशू दैट दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड. अनदर डीपर इशू इज ऑफ कोर्स पर्टेनिंग फियर्स, जो लोगों के अंदर बहुत ज्यादा आ गए हर चीज को लेकर, वेदर इट्स फ्यूचर, वेदर इट्स कि हमारा फ्यूचर में क्या होगा, कुछ कर पाएंगे जिंदगी में कि नहीं कर पाएंगे, नो दैट. एंड आई कीप टेलिंग देम, ऐसे श्रीमद् भागवत गीता में ना बड़ी अच्छी बात लिखी गई है कमाल की. उसमें लिखा है कि जब जब जीवन में कोई संकट आएगा, जब जब जीवन में कोई संकट आएगा तो उसे पार करने की क्षमता और शक्ति स्वयं हमारे अंदर से उत्पन्न होगी. दैट बेसिकली मींस व्हेनेवर देयर इज अ प्रॉब्लम, देयर इज एन ऑब्स्टेकल, there's a deep seated potential which is inside you, it will start to erupt. That is how, you know, when you see, aapne bhi dekha hoga jab koi aurat hai ya koi lady hai, you know, whenever she gets, you know, clotted by 4-5 people who are troubling her or molesting her, how she gets that kind of a power and she energizes herself, she beats them, wo joota nikal ke marenge ya kuch bhi karenge ya purse utha ke phenkenge, kahin na kahin se to koi kshamta koi shakti aati hai na. The only point is we need to trust that and strength. Trust and surrender to the process of life. Trust to the future that it will give us the power. So I keep telling people, I said, wait for things. It will start to happen. Patience नहीं है ना लोगों के पास. बहुत जल्दबाजी है. आज ही चाहिए सारे के सारे चीजें. आज ही सारे के सारे results आ जाने चाहिए. आज ही सब चीजें हो जानी चाहिए. ठहराव. Do you ever personally have those moments of anxiety as you grew up? No, never had any moments of anxiety. Probably because I was a sportsman. So cricketer को ना बचपन से सिखाया जाता है, इट्स नॉट ओवर टिल इट्स एक्चुअली ओवर. मतलब आखिरी बॉल में भी छक्का लग सकता है और आखिरी बॉल में विकेट भी गिर सकती है और कुछ भी हो सकता है. माय कोच यूज्ड टू टेल मी, सो इट्स नॉट ओवर टिल इट्स एक्चुअली ओवर, सो कीप जस्ट बी देयर टिल द लास्ट मोमेंट ऑफ लाइफ. सो आई थिंक आई नेवर हैड दैट काइंड ऑफ एनी एंग्शियसनेस अटैक्स और एनी पैनिक अटैक्स एवर इन माय लाइफ. नॉट इवन, आई डोंट नो स्ट्रेस का मतलब क्या है, क्योंकि स्ट्रेस हर किसी के ऑब्जेक्टिव से अलग अलग चीजें हैं, तो मैं उस बारे में नहीं कहूंगा. But definitely no attacks ever. Not even in school with your results, exams. Oh no. Nowhere. I think एक तो मैं टॉपर था fortunately. Okay. Third standard से I think 10th standard तक मैंने टॉप किया. You know, I used to top in all the sections and everything. कभी कभी अगर ऊपर नीचे हो भी जाता था तो पता नहीं, हमेशा से यही था कि यार इस साल नहीं हुआ तो अगले साल कर लेंगे. इस साल कुछ गलतियां हो गई हैं, उन गलतियों को सुधारते हैं और जिंदगी में आगे बढ़ते हैं. I would love to have a topper like you around me who is okay with coming second. We never had that. The one who was first was always first. Really? No. I don't know how. That's very very surprising, because जब आप first आते हैं तो ऐसा कभी हो नहीं सकता कि आप हमेशा उसी पोजीशन पे टिके रहें, उसी पायदान पे टिके रहें. आप कभी सेकंड आएंगे, कभी थर्ड आएंगे, फिर दोबारा फर्स्ट आएंगे, ये चलता ही रहेगा. दैट्स हाउ लाइफ इज मेंट टू बी. आई डोंट नो व्हाई पीपल गेट सो मच अटैच्ड टू दैट फर्स्ट पोजीशन. यू आर इन टेलीविजन इंडस्ट्री, इज इट नॉट सो डिफिकल्ट, स्पेशली इन द ग्लैमर वर्ल्ड? आई हैव बीन इन जर्नलिज्म, बट आई थिंक टेलीविजन वर्ल्ड एंड सिनेमा हैज अ वेरी वेरी डिफरेंट प्रेशर ऑन इट. It has a different pressure because you're looked up like a hero, and we have a very different image about a person on screen. Is it not difficult to fight that ambitious thing? And like you said, you're still an actor and also a person who's connecting real life. I don't think it would be as easy as said, because if you fail, that's why I wanted to get into that point where your project did not succeed. Is that disappointment that easy to handle? Because it's a different world altogether, the creative world, you know? जाहिर सी बात है, जब भी कोई प्रोजेक्ट फेल होता है, जब भी कोई फिल्म फ्लॉप होती है, तो बहुत सारे लोगों की उम्मीदें आशाएं उस कहानी के ऊपर, उस फिल्म के ऊपर, उस प्रोजेक्ट के ऊपर होती ही होती हैं. लेकिन कहीं ना आपको, आई डोंट नो व्हाई पीपल हैव नॉट बीन एबल टू रियलाइज इट, दैट दिस हैज बीन हैपनिंग सिंस एजेस. एवरी फ्राइडे सिचुएशंस चेंज. That's why I adore people like MS Dhoni who are absolutely centered and balanced no matter what happens. चाहे वो मैच में आप हारें, चाहे वो मैच में जीतें. Yes, कुछ समय के लिए बुरा लगता है, sadness आती है कि आपने इतनी मेहनत की, आपने इतनी शब्द छिद्रत और तपस्या के साथ काम किया. But people don't realize one thing, that you are in the process of becoming. मतलब each moment you are in the process of becoming something. आपने A से B तक की जर्नी तय की, ठीक है? आपने यहां से शुरुआत की फिल्म की फर्स्ट डे से, और फ्राइडे को ये फिल्म फ्लॉप हो गई, करेक्ट? नाउ व्हाट हैपेंड, A से B का जो जर्नी है, वो जर्नी आपसे कोई छीन नहीं सकता. वो जर्नी है वो प्रोसेस, वो जर्नी है वो बिकमिंग समथिंग. यू बिकम समथिंग बाय रीचिंग टुवर्ड्स B. अब क्या है, अगर ये B से B का रिजल्ट फेवर में आ जाता तो शायद छलांग लगा लेते, अब B से C की तरफ.
अब बस छलांग नहीं लगानी पड़ेगी, अब दोबारा शुरुआत करनी पड़ेगी और दोबारा चलना पड़ेगा, बस इतना ही सिंपल है। उसको हमने अननेसेसरी कॉम्प्लिकेट कर दिया है, क्योंकि देखो क्या होता है ना अंकुर, जब भी कोई चीजों का जो हम सोचते हैं, जो हमने प्लान बनाया, उसका रिजल्ट हमारे फेवर में नहीं आता ना, हम फट से डिप्रेशन में आ जाते हैं। Yes, it is certainly, and especially in the creative world you are in, it's a lot of competition and a lot of judgment passes on very easily. Every Friday you're judged whether you're working or your career is done. Depends upon whether you want to be judged by other people or not. ये लोगों के ऊपर नहीं होता है। होता क्या है, हम अपनी रेलेवेंस अगर सोशल मीडिया में ढूंढ रहे हैं, हम अपनी रेलेवेंस अपने कमेंट सोशल मीडिया में ढूंढ रहे हैं, हर 5-5 मिनट के बाद जाके कमेंट्स ढूंढ रहे हैं और देख रहे हैं, और देख रहे हैं कि इसमें से 100 में से कितने लोगों ने हाँ बोला, कितने लोगों ने ना बोला, कितने ने अच्छा बोला। जब मैं बात वही है ना, यथा दृष्टि तथा सृष्टि। मैं अपने भाई को भी ये समझा रहा था कल, मैंने कहा अगर मैं अपनी दृष्टि से ये देखता हूँ कि यही मेरी जिंदगी है, यही मेरी दुनिया है, और मैं इसी से रेलेवेंस खोज रहा हूँ, अपनी जिंदगी का मीनिंग और पर्पस खोज रहा हूँ, तो होगा क्या, मैंने उस दृष्टि से उसको देखा है, उस आंख से इस चीज को देखा है। लेकिन अगर मैंने अपनी आंख पलट दी है और चेंज कर दिया है, तो हाउ डज इट मेक अ डिफरेंस, व्हाट एवर पीपल विल से। मैं अपनी जजमेंट, मेरा काम है कर्म करना। अमिताभ बच्चन जी पिछले 50 साल से कर्म कर रहे हैं, वो ये नहीं देख रहे हैं कि हाँ अभी कौन सी हिट हुई है। आज 50 साल काम करना अपने आप में बहुत बड़ी शिद्दत होती है, उन्हें अपने कर्म से प्यार है। वो ये नहीं देख रहा कि किसने हाँ बोला, किसने ना बोला, कौन पसंद कर रहा है, कौन नहीं पसंद कर रहा है। एवरी डे आई वेक अप एंड आई लव एक्टिंग, आई एम एक्टिंग, खत्म बात। उसको सिंपल करो ना, उसको हम कॉम्प्लिकेट क्यों कर रहे हैं, हम खुद ही अपने चक्रव्यूह को बना रहे हैं और खुद इसमें फंस रहे हैं। अपनी रेलेवेंस उन चीजों से ना मांगे, थोड़ा सा ना लेंस ऑफ परसेप्शन कहता हूं मैं, जिंदगी को देखने का नजरिया बदले। द मोमेंट यू स्टार्ट फोकसिंग ऑन द वर्क, द मोमेंट यू स्टार्ट वर्क फोकसिंग ऑन क्रिएटिंग दैट वीडियो दैट यू बीन वांटिंग टू क्रिएट, समथिंग दैट हैज कम आउट ऑफ यू, इंस्टेड ऑफ कि उस वीडियो को पोस्ट करने के बाद कितने कॉमेंट्स आएंगे, कितने व्यूज आएंगे, कितने आएंगे। अगर ऐसे ही होता तो शेयर हम लोग कभी शुरू ही नहीं होता। 100 व्यूज आते थे, 50 व्यूज आते थे, आप मानोगे नहीं, लेकिन उसकी परवाह नहीं करते ना आप लोग। आपको कुछ कहना है, आपका मकसद है, आप कुछ कहना चाह रहे हो, आप अपने टॉक शो के थ्रू भी कुछ कहना चाह रहे हो ना, वो क्लियर होना चाहिए। हमने भी टॉक शो किया, इतने सारे लोगों ने टॉक I शोज किए। loved it. I have to tell you. I used to tell Ashish, I want to record. This is beautiful. I loved your entire direction. I love the way it has been done because I enjoyed the talk show. Ashish, you might not have seen them, but what talk shows? I think this is really good quality. Your entire production, your question, it was so light. So But I it want. works. It is absolutely unstructured. There's no planning. There are no questions. There's nothing. It's just because I just want कि मेरा कोई गेस्ट आया है और मुझे, मैं जानता हूं उनको, मुझे पता है उसके अंदर एक अच्छी खूबी है। हर इंसान में अच्छी खूबियां होती हैं, तो मुझे लगता है बस खूबी बाहर निकालना है मुझे और उसको प्रेजेंट करना है सबके सामने, क्योंकि कुछ तो है ना उस इंसान के अंदर, वो भी कुछ कहना चाह रहा है। सो लेट हिम से व्हाट ही वांट्स टू से। एवरीवन हैज समथिंग ब्यूटीफुल इनसाइड एंड द आइडिया इज टू नर्चर एवरीवन ना, द आइडिया इज टू टेक एवरीवन अलोंग इंस्टेड ऑफ जस्ट यू नो मेकिंग अ टॉक शो। दैट्स व्हाई जब मुझे लगता है, जब मैं बोर हो जाता हूँ, मुझे लगता है कि नहीं हो, तो मैं छोड़ देता हूँ उसको, मैं कुछ और शुरू कर देता हूँ। दैट्स व्हाई आई कीप टेलिंग यू इट्स अ क्रिएटिविटी। लोगों को बहुत सारी गलत फहमियां हो जाती हैं कि मोटिवेशनल स्पीकिंग है, इंस्पिरेशनल स्पीकिंग है, XYZ है, और कभी भी 3.5 साल हो गए हमने कभी नहीं कही ये बात और ना कभी कहेंगे, क्योंकि आई डोंट इंटेंड टू बिकम अ स्पीकर, और आई डोंट, हमारी प्रोफाइल पे भी कहीं नहीं दिखेगा, किसी वीडियो में कोई नहीं बोलेगा, कोई बोलेगा तो हम काट देते हैं, उनको समझाना पड़ता है कि दिस इज समथिंग एल्स, अंडरस्टैंड द डेप्थ ऑफ इट। Himanshu, so as a part of our way of show, we have a guest caller calling from Nepal for you. And as your show has reached and followed everywhere, this caller really wants to take a few questions with you. We have Sneha Agarwal. She's calling in from Birgunj, Nepal, and she wants to ask you a few questions there. Hi. Hi, very good afternoon. In fact, good evening now. Yeah. Hi, Manshu. I really see your shows, motivational shows. I really like it. Sharon Gurukha. Thank you. Yeah, I just have a question for you. Like, how do you define the rights of husband and wife living in a joint family to live a happy and smooth life? Like in today's scenario, the young couples are getting divorced. Like, wife have a right, I'll work, but the joint family is not allowing to work. You're getting me, matlab. इतने लोग प्यार को ही नहीं समझ पा रहे हैं, लोग सिर्फ रिश्ते को प्यार समझ रहे हैं। रिश्ता प्यार नहीं होता, रिश्ता तो एक जरिया है जिसमें लोग प्यार को बांध लेते हैं। लोग प्यार को ही नहीं समझ पा रहे कि प्यार है क्या। प्यार एक दूसरे को बांधना नहीं होता कभी, ये मैं समझ नहीं पा रहा लोग कहाँ फंस रहे हैं, क्योंकि मैंने कभी बांधा नहीं है अपने 16 साल के रिश्ते में। माई वाइफ
has all the permission in the world to do anything and everything that she feels like, to be very honest. और उसको सब माफ भी है. ये समझाना बड़ा मुश्किल है कि प्यार वो है जिसमें, अगर हम माँ बाप हैं और हम बच्चों की बात करते हैं, तो प्यार वो है जिसमें बच्चे के लिए जो खुशी है वो प्यार है उसके लिए, मतलब जो उसके लिए सही है, जिसमें उसको लगता है कि वो खुश रहेगा, उसको करने देना उसे प्यार है. अक्सर माँ बाप आजकल ये भी कर रहे हैं कि हमें जो लगता है सही है बच्चे के लिए, आप वो करो. अब बच्चा क्या, अपनी उसकी ख्वाहिश है, अपनी तमन्नाएं हैं, अपनी ड्रीम सा कुछ करना चाहता है, हम उसे करने नहीं देना चाहते क्योंकि हमें लगता है वो उसके लिए सही नहीं है. लेकिन उसे ट्राई तो करने दो, उसे एक्सपीरियंस तो करने दो. तो जो उसके लिए सही है, जो जिसमें उसकी खुशी है, वो करने देना बड़ा जरूरी है. दैट इज ऑल्सो वेरी स्ट्रॉन्ग फीलिंग ऑफ लव. बाकी मुझे लगता है कि लोग काश इस प्यार के शब्द को थोड़ा डीपली समझ लें कि एक जब एक सिरा दूसरे सिरे से बंध जाता है ना, तो बाकी हम ना, हम लोगों ने लगाव को प्यार बोल दिया है, अटैचमेंट को प्यार बोल दिया है. हमें लगता है कि इससे लगाव है. और रिश्ते आजकल जो बन रहे हैं वो इस वजह, आजकल जो यंगर जनरेशन के भी बन रहे हैं, वो इसलिए बन रहे हैं कि मुझे तेरे से कुछ जरूरत है, तुझे मुझसे कुछ जरूरत है, आओ जरूरत पूरी करते हैं बस. तो जब जरूरत क्या होता ना, ये एक प्याला है, एक तो वैसे ही आधा खाली है, उसमें से एक इंसान यहाँ से खींच रहा है, एक इंसान यहाँ से खींच रहा है, तो क्या मिलेगा? पीपल हैव स्टार्टेड टू एक्सट्रैक्ट हैप्पीनेस आउट ऑफ रिलेशनशिप इंस्टेड ऑफ एक्सप्रेसिंग हैप्पीनेस. लोगों ने एक्सप्रेस करना छोड़ दिया, सिर्फ खींच रहे हैं कि यार मुझे भी, मेरी जरूरत पूरी हो जाए, मेरी जरूरत पूरी हो जाए. ऐसे जरूरतें पूरी करने को प्यार नहीं कहते, उसको सिर्फ लगाव कहते हैं, उसको अटैचमेंट कहते हैं. कि जब तक आपको उस रिश्ते से कुछ मिल रहा है, आप खींचते रहेंगे, जब मिलना छूट जाएगा आप कहेंगे छोड़ यार, दिस इज नॉट वर्किंग आउट, एक काम करते हैं, लेट्स जस्ट लीव इट राइट नाउ. या आई हैव वन मोर क्वेश्चन रिलेटेड टू किड्स ओनली. हां बोलिए. Just like technology have changed the ways of learning, children are going through lots of pressure like to learn extra classes, online learning. So how do you see this has impacted the children? Like, you're getting me? As long as अगर बच्चे की परवरिश सही है और उसे समझाया जा रहा है कि आपको सीखना इसलिए है क्योंकि आपको अच्छा लगता है सीखने में, तब तो ठीक है. लेकिन अगर आप उसके ऊपर प्रेशर डालते हैं कि नहीं बेटा तुझे सीखना जरूरी है, तू सीखेगा तो अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, फिर कॉलेज में एडमिशन मिलेगा तो जॉब मिलेगी, जॉब मिलेगा तो फिर तेरी शादी करेंगे अच्छी जगह पर, अच्छी जगह शादी अच्छे होंगे. तो क्या है ना, आप एक विशेष सर्कल में डाल रहे हो जिस सर्कल में क्या होगा किसी को पता नहीं है. अगर ये बात समझ जाए कि जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, चाहे आपकी हो, चाहे मेरी हो, चाहे किसी बच्चे की हो, हमने ना टेकन फॉर ग्रांटेड ले लिया लाइफ को. हमें लगता है कि हम तो हैं 70-80 साल तक, इसलिए हमने दिमाग में मनगढ़ंत कहानियां बनानी शुरू कर दी हैं कि पहले ये करेंगे, फिर वो करेंगे, फिर ऐसा करेंगे, फिर वैसा करेंगे, फिर शादी होगी, बच्चे होंगे, बच्चों के बच्चे होंगे, फिर नानी बनेंगे, फिर दादी बनेंगे, उसके बाद हम कुछ जिंदगी में सोचेंगे अपने बारे में. आप समझ नहीं रहे, इन सब कहानियों के अंदर ही पता कैसा है, हम जिंदगी में अपनी कहानियां बनाते हैं और उन कहानियों के अंदर खुद ही डूब जाते हैं और फिर कहते हैं कि बाहर निकालो. आप अपनी मनगढ़ंत कहानियां बना रहे हैं सारी. जिंदगी कभी भी खत्म हो सकती है, ये आप अपने सामने अगर आंख खोल के देखेंगे, जिंदगी से वाकिफ होंगे तो समझ में आ जाएगा. एज वी आर स्पीकिंग एट द मोमेंट, इवन इन इंडिया, चाहे वो कोविड है, चाहे वो रोड डेथ है, या फिर कोई और बीमारी है, या कुछ भी है, पीपल आर डाइंग एज वी स्पीक एट दिस मोमेंट, एंड इट कुड बी एनीवन, यू मी और एनीवन. हम क्या करते हैं, दूसरे के घर में हो रहा है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता, अपने पास नहीं हो रहा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, करेक्ट. लेकिन अगर इस बात की थोड़ी सी अवेयरनेस रख रहे हैं कि जिंदगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो हम परवरिश सही करेंगे बच्चों की, उन पे बेकार के प्रेशर्स नहीं डालेंगे. प्रेशर्स बच्चों पे पेरेंट्स ही डाल रहे हैं, प्रेशर बच्चों पे एजुकेशन सिस्टम डाल रहा है, प्रेशर बच्चों पे सोसाइटी डाल रही है कि नहीं 98% लेकर आओ, नहीं लेके आओगे तुम्हारी जिंदगी में कोई रेलेवेंस नहीं है, तुम्हें कोई पूछेगा नहीं. नहीं पूछे क्या फर्क पड़ेगा, कौन से लोगों की बात कर रहे हैं पूछने की? आप मुझे बताओ कौन से लोग हैं, जब आप रोड पे उतरते हो तो कौन से चार लोग हैं जिनकी पूछने की बात हो रही है? कोई ध्यान भी देता है? लोग अपने फोन से तो बाहर निकल नहीं पा रहे. आपको रोड पे किसी को कुछ हो भी जाएगा ना, तो लोग वीडियो बनाएंगे, उस समय कोई मदद नहीं करेगा, कोई फोन नहीं करेगा. तो हम गलत चीजों में गलत रेलेवेंस ढूंढ रहे हैं, और वो गलत रेलेवेंस बच्चों पे भी डाल रहे हैं, जाने और अनजाने में, क्योंकि वो हम उस रेलेवेंस से अटैच कर चुके हैं, इसलिए बच्चे भी उस रेलेवेंस से अटैच कर रहे हैं. हम सारा दिन अगर फोन में लगे रहेंगे और बच्चों को कहेंगे फोन ना देखो, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है ना. ट्रू, नॉट पॉसिबल. That's so nice and that's so amazingly conveyed. Thank you, Sneha, for your question. Thank you so much. For nice. You just love resolving my queries. Thank you so much. Thank you. That's why you kind of. Thank you. Hey,
Himanshu, before I let you skip out, it was really nice. I think after long, I have also felt like I have a moment while doing my work. I'm not like restless and like, oh God, I've got to do something next. All the time, we are so caught up in our work. But talking to you is like being in the moment, being so calm. Your energy itself is very contagious, it seems. But I have to take this first fast question with you, which is going to be something where I don't allow you to think much. Is tell me the shows you've recently binged on and would like to recommend to others. You are a Netflix guy or whatever you choose to watch most. The shows that I do not binge on too many shows actually. मुझे बहुत ज़्यादा आदत नहीं है. मेरी बीवी को बहुत ज़्यादा आदत है तो मैं उसके साथ चिपक के बैठ जाता हूँ थोड़ी देर के लिए देख लेता हूँ. लेकिन मुझे ज्यादा आदत नहीं है बिकॉज मुझे लगता है फिर मैं अगर सीरीज में घुस जाऊंगा ना तो फिर सारा ध्यान वहीं पे चला जाएगा. फिर मेरी लर्निंग घुस जाती है. फिर भी एक शो देखा जो मुझे बड़ा अच्छा लगा था. इट्स कॉल्ड डेजिग्नेटेड सर्वाइवर ऑन नेटफ्लिक्स एंड इट्स काइफा सदरलैंड एंड वो 24 करके सीरीज थी जिसपे इंडिया में भी बनी थी ना 24 अनिल कपूर की. सो ही वाज देयर. The speakers you look up to, are there speakers who are influencers that you look up to and be like, yeah, I think they're doing a good job? Not actually. Beech mein abhi I was watching this guy called Sonu Sharma on YouTube. I happened to click on him. To wo unki kuch apni multi marketing kya hota hai, wo multi level marketing ki kuch company hai. Aur wo kuch bolte hai, lekin wo kahaniyan badi achhe sunate hai. And he speaks from the heart. So it's jo bhi dil se bolta hai na. और एक देवदत्त पटनायक मुझे बड़े अच्छे लगते हैं बिकॉज वो माइथोलॉजी के बारे में बात करते हैं. यामी त्रिपाठी. मैं बहुत ज्यादा शास्त्रों में बिलीव करता हूँ. मुझे लगता है कि हमारी जो दुनिया की सारी विजडम है ना वो हमारे देश में ही है, हमारे शास्त्रों में, क्योंकि वहीं पे सारी चीजों की शुरुआत हुई थी. वहीं से सारी फिलोसफीज, वहीं से स्पिरिचुअलिज्म आया है. आई वॉज रीडिंग महात्मा गांधी बुक एंड व्हाट एन अमेजिंग मैन. ही सेड the biopic, the book on Mahatma Gandhi. Experiments with Truth. Yes. Oh, it's beautiful. A lot of people these days keep talking about I want to find my purpose, I want to find my meaning. So unki ek line badi kamal ki hai. He says you find yourself when you lose yourself in the service of others. Wow. So it's so simple. Aisa hi hota hai jab aap apne aap ko surrender karte hain, service mein dalte hain, to aap खुद से पहचान होती है. मैंने महसूस किया है through sharing, through giving back to the society, I have started to know myself more deeply rather than being an actor. So I relate to this line, you find yourself and you lose yourself in the service of others. So I get your favorite book there. Next question was coming to your favorite book. Is that the Mahatma Gandhi Experiment? I'm reading it. I think, where is that book? Yahan pe padhi thi. 21 Lessons for 21st Century. It's by Yuval Harari. And he's another human being on another level. And he talks about something very deeper aspects of life. So he's there, but I'm reading My Experiments with Truth. I'm in the process. और मुझे लगता है कि जिस तरह से उन्होंने अपने सत्य का बखान किया, मतलब अपनी जिंदगी की सच सच बोला है ना, इतना ज्यादा सच बोलने की हिम्मत नहीं होती लोगों में. I know the teenage when he lost his father, that part is really really shocking. Yeah, exactly, that's what that touched me a lot. But if I have to know, yeah, exactly, that's what I'm talking, that is the moment I'm talking, that is the moment which got me. So a role that Himanshu would like to play as an actor, are you looking forward to putting out or demonstrating a role, any role you're looking out to play? So I just played an army man in Sher Shah. So वो एक ख्वाहिश थी, वो पूरी हो गई, you know, working for an Indian army and being an Indian army patriot. I don't know. People say Joker, but I don't know. That Joker character has never enticed me so much. Yeah, it has never. A role could be like I really loved Aamir Khan's role in Three Idiots. I think Fung Sook Bangaloo. Because वो जो कमाल की बात है ना कि काम से प्यार करना और साइंस से प्यार करना और बाकी सब चीजों को छोड़ देना और ज्ञान सब जगह बट रहा है, जहां मर्जी से बटोर लो, ये ऐसी जो सोच है ना, या फिर यू नो समथिंग दैट मुन्ना भाई में हुआ था, लगे रहो मुन्ना भाई विद द गांधी फिलोसफी एंड सर्किट का जो किरदार था अरशद वारसी का, इट्स वेरी वेरी वल्नरेबल, वेरी क्यूट येट वेरी डेप्थफुल. So something like this, I think. You like something which is light and yet has a message very strong. I feel entertainment is a very strong medium to spread some beautiful messages of life. At the end of the day, entertainment banaya isliye kiya tha ki it's a form of a storytelling with a message. Ho kya hai, log usko entertainment ke naam pe thoda kachra kar diya hai. Yeah. Aur message chhod gaye hain.
मैसेज भी नहीं दे रहे हैं और स्टोरी टेलिंग तो पता नहीं कहां की कहां निकल गई है. आई नो द कंटेंट हैज गॉट डिस्टॉर्टेड ऑल ओवर. इट्स वेरी डिफिकल्ट टू स्काउट थ्रू इट. बट थैंक यू सो मच. देयर सो मच मोर आई कैन कंटिन्यू टॉकिंग टू यू, बट आई हैव टू respect your time and I want to connect to you again and again. There's so much we're gonna see from the other side of you. Thank you so much, Himanshu, for that time. It's been a real, real pleasure. We are really delighted that Share and Grow should grow more larger and reach more and more people and youngsters all across, not just India, but abroad, because we need it. We certainly need it at this point. Thank you so much. That is very kind of you. Thank you so much. God bless you. Thank you.